please have the producer of the film Cuckoo Mohanka on the stage. And you have some fans following, ma'am. Let me tell you a little about her. Hailing from a traditional industrialist Marwari family, business runs in her blood. A pioneering and fearless entrepreneur starting off at the age of 19. She has since ventured into real estate, manufacturing and investments, creating an empire of her own. She has now ventured into the film industry and has her own production house, Acheon Entertainment. So Yatris is her debut film as a producer. Ladies and gentlemen, Cuckoo for you. All right, up next, I would like to call on stage the guy jinhone ki is film mein jo dekha, wo hum sabhi logon ko aaj dikhai de raha hai. The producer is right here, and now I would like to call on stage the director of the film, Harish Vyas. An Indian writer and director who is known for his works in Punjabi and Hindi film industries. He, of course, rose to fame with his maiden directorial venture, Proper Patola. The 2018 release Angrezi Mein Kehte Hain was also his debut into the mainstream Bollywood cinema, and now he's here with Yatris, and we loved the trailer. So thank you so much for the film, and please have a seat. अब मैं जिनको स्टेज पर बुलाने वाली हूँ, इनके बारे में मैं जितना कहूंगी मैं यू नो कम ही होगा. मैं छोटी ही रहूंगी और ये मुझसे ओहदे में बहुत बड़े ही रहेंगे. तो जोरदार तालियां हो जाए रघुवीर यादव जी के लिए. यू नो यू सीन हिम इन लगान, यू सीन हिम इन पीपली लाइव, यू सीन हिम सिंगिंग सॉन्ग्स, यू सीन हिम मेकिंग पीपल लाफ, you've seen him making people cry, and now you are going to make him people relate to his character with the film Yatris. Thank you so much, sir, yahan par aane ke liye. All right, agli main yahan par stage par bulana chahungi unhe jinhe hum itne saalon se film industry mein kaam karte dekh rahe hain, be it her dramatic roles or the comedy ones, which are my favorite. Ladies and gentlemen, put your hands together for Seema Babaji. She's acted in a few of, you know, uber successful Hindi language films like Bareli Ki Barfi, Ram Prasad Ki Dervi, Shubh Mangal Zyada Savdhan, Badhai Do and Dam Laga Ke Hai Shan. She is also the recipient of many Filmfare Awards. Thank you so much for joining me on stage. All right, main yahan aati hu. अगले मैं स्टेज पर बुलाना चाहूंगी एक ऐसी एक्ट्रेस कम पर्सनालिटी को who is one of the fastest emerging Indian influencers, and she has the talent that I don't think anybody else in the country has except for her own father. So I think, you know, if there's somebody who could take it one notch higher, it was you, Jamie, and this is such a big compliment, I have to tell you, you know. So let's have Jamie Lever on stage. We've seen her acting in Bollywood films like Houseful 4 and Kiss Kiss Ko Pyar Karu, and now she is here as a part of Yatris. I'm a big fan. Yeah, so are all of us, right? All right, up next, Anurag Malhan. Can we have you on stage? Anurag Malhan is not just an upcoming Indian actor, model, but also a sports person. And Yatris is Malhan's Hindi feature acting debut. We've seen him before this on television. So he's also a state level cricketer. So I'm so happy to have you here with us this afternoon. And last but definitely not the least, can we please have on stage Chahat Khanna? We've loved her on television as Aisha in Bade Acche Lagte Hain, as Kajal, as Ashka Wadhwa, and now you are going to see her as Sonam in Yatris, the very ravishing Chahat Khanna on stage. I request you all to please take your seats. Can we have the mics? Who on screen? I think you have the perfect personality, doesn't she? We do agree, right? Maybe as a cameo. I think, you know, if you, it's going to just, you know, the aag ho jayega yahan par, let's just aag laga do. Kab hone wala hai, please bataiye, maafi agar maine kuch galat bola. Hi everyone, I'm very happy to see all of you here and to be a part of our film and my team, of course. And regarding doing a role, okay, surprise, surprise, wait and see the film. Oh! Arre,
ये तो कुछ सीक्रेट बाहर आई है, चलिए इसको सीक्रेट ही रहने देंगे, आपका रोल को राज रहने देंगे. बट यू नो एक्चुअली जेन्युइनली आई वांट टू यू नो दिस फ्रॉम यू कि एक मिडिल क्लास फैमिली एंटरटेनर, ऐसा क्या था इस फिल्म में या स्क्रिप्ट में दैट मेड यू नो डिसाइड ऑन दिस कि हाँ इस फिल्म के साथ हम शुरू करेंगे, डेब्यू यही करेगा हमारे प्रोडक्शन हाउस का? What do you know what's happening in the industry is they're making a lot of films which are to do with a lot of action, right? You know, too much of fighting and really missing out on the really family drama, absolutely, you know, and the you know the issues in the family today. So we thought, you know, it would be something really good to bring out to the public, you know, and bring it out especially to show how, you know, a family can get together. Because there's so many issues these days, you know. Yeah. So it's close to my heart actually. I felt related to it, you know. So I thought that would be the first film and it would be good because it would relate to the masses also, you know, for sure. ये आपने इतनी सही बात कही ना कि देर आर सो मेनी फिल्म्स जो कि एक्शन बेस्ड हैं, विच आर ग्रेट बिकॉज यू नो द ऑडियंस इज लविंग इट, बट यू नो एक अलग किस्म की ऑडियंस भी है, मे बी लाइक मी. सो आई हैव अ 3-year-old डॉटर एंड यू नो देर आर 80% ऑफ द फिल्म्स दैट आई कांट टेक हर टू, एंड सरप्राइजिंगली शी एंजॉयज वॉचिंग फिल्म्स. सो शी इज नॉट वन ऑफ दोज चिल्ड्रन हू इज क्राइंग इन द बैक, ओके, डोंट टेल मी दैट. सो आई वॉन्ट टू टेक हर टू मूवीज. एंड वन मोर थिंग आई विल से, इट्स नॉट ओनली द स्टोरी लाइन But our music also is amazing. Oh, ये बात जो है ये मैं हरीश जी तक लेकर के आऊंगी. आपको मुझे बताना है इस फिल्म के म्यूजिक के बारे में. मैं थोड़ा सा अभी साइड में आ जाती हूँ आपसे बात करते हुए कि मैंने सुना है इसमें मोहित चौहान की आवाज में भी गाना है जो कि हमने शायद एक झलकी देखी इन द ट्रेलर. एंड देन डोंट टेल मी दिस, अमित कुमार ऑल्सो सिंगिंग सम. सो प्लीज टेल मी अ लिटल अबाउट द म्यूजिक दैट वी हैव नॉट सीन येट, बट देन जस्ट अनरैवल अ लिटल बिट. थैंक यू एवरीवन, सबसे पहले तो यहाँ आने के लिए, और बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया सबका. और म्यूज़िक, मैं खुद बड़ा म्यूज़िक से बड़ा ताल्लुक़ रखता हूँ और बड़ा अच्छा लगता है, और ख़ास तौर पे जब हमारे साथ में रघु शर्मा जो खुद इतने अच्छे म्यूजिशियन हैं, सीमा जी जो और जैमी इतना अच्छा गाती हैं, तो पूरी टीम हमारे पास ऐसे म्यूजिशियंस की थी और सब मैम को गाने पसंद है ओल्डीज, और मुझे खुद ही बड़ा शौक है पुराने गानों का जी. तो मेरी जो पहले भी फिल्में थी उसमें भी एक थोड़ा म्यूजिक एक अलग तरह का था, अंग्रेजी में कहते हैं हमने ठुमरी यूज की थी, सब चीजें की थी. तो इसमें भी जब हमारा म्यूजिक था तो हमने सोचा कि हम कुछ डिफरेंट भी सिंगर भी ट्राई करते हैं. हमने नए सिंगर्स को भी चांस दिया है, नुपुर पंत, और जैसे मैम ने उनको कहा कि नहीं अगर कोई अच्छा टैलेंट है तो उसको आप आगे लाइए, तो जिस इज वेरी गुड. तो उसमें हमने नुपुर पंत को भी गवाया है साथ में, और अभी रोहित जी भी हमारे सामने बैठे हैं, उनका भी गाना है बड़ा खूबसूरत, दिव्य कुमार ने गाया है. एक गाना था जहां पर हम चाह रहे थे गाना, बेसिकली हम चाह रहे थे जो गाना एक है, थोड़ा है थोड़े की जरूरत है जिंदगी, हाँ फिर भी खूबसूरत है, तो वो गाना हम चाह रहे थे. लेकिन वो राइट राइट का किशोर, तो हमने कहा हम उससे मिलता जुलता कुछ गाना बनाते हैं. हमें लगा कि उसको कौन गा सकता है, तो किशोर साहब के अलावा वो हमें लगा कि उस आवाज को जो है अमित कुमार बहुत जस्टिफाइड करेंगे. तो हम अमित कुमार जी के पास पहुंचे और उनको बड़ा अच्छा लगा सुन के कि चलो आप गवाना चाहते हैं गवाइए. तो वो गाना बहुत खूबसूरत बना और बहुत अच्छा कंपोज हुआ, बहुत अच्छा ट्यून है, बड़ा रेट्रो फील है उस गाने का. तो अमित कुमार हैं, मोहित चौहान मेरी फिल्म में भी गा चुके हैं, तो मोहित चौहान की वैसे ही बहुत फैन थी. और मोहित चौहान के लिए मैम ने कहा कि अगर मोहित चौहान नहीं गाएगा हरीश तो ये गाना मैं नहीं लूँगा, ये गाना मोहित चौहान नहीं गाएगा. तो ओवरऑल जो गाने हमारे म्यूजिक बाकी फिल्म से रिलेटेड है, फिल्म से बाहर कोई गाना नहीं है, जैसे फिल्म को कहानी को आगे बढ़ाते हुए गाने हैं. तो मतलब आपने रघुवीर सर से गवाए कुछ? इस पे नहीं गवाया, लेकिन मेरी एक और फिल्म है, मजे की बात है, रघु सर के साथ, उसमें रघु सर ने दो गाने. अच्छा, तो फिल्म में नहीं है लेकिन फिल्म की शूटिंग के दौरान ऐसे बैठ करके मंडली बैठक होती थी. रघुवीर जी आपसे जानना चाहते हैं, मतलब ये यू नो ये सवाल तो आना ही है कि नाउ दैट यू नो द फिल्म इज अबाउट दिस वन बिग डिसफंक्शनल बट यू नो ब्यूटीफुल फैमिली, सो जब आप लोग शूट कर रहे थे तब भी परिवार की तरह हो गए थे क्या? ऐसे बैठ करके खिटपिट होती थी क्या आप लोगों के बीच में? इसमें हम कमजोर कर देते हैं कि मेरा हाथ बहुत बोलते मैं बहुत भागता हूँ, हाथ हिलाया माइक निकल के उधर चला, आवाज आ रही ना, बस
सर वो चाहते हैं कि माइक थोड़ा सा उधर तक चले जाए तो वो शॉट निकाल करके चलाएंगे ना प्रोमो के साथ। जी जी, अरे यार कमजोर कर दिया माइक में। लेकिन सर ना आप अभी ही मुझे दिखा दिया, आपके ना एक पर्सनालिटी ट्रेट है, आप लोगों को हंसते हंसते रुला सकते हैं और रोते रोते हंसा सकते हैं। सो दैट्स लाइक अ ह्यूज ह्यूज थिंग दैट यू डू। इस फिल्म में क्या कर रहे हैं आप, लोगों को रुला रहे हैं कि हंसा रहे हैं? पता नहीं मैं लोगों को क्या करवा रहा हूँ मुझे पता नहीं, लेकिन मैं दोनों हंस भी रहा हूँ रो भी रहा हूँ। लोगों को पता नहीं है रुला कौन रही है, आपको सीमा जी रुला रही है कि बच्चे रुला रहे हैं? ये तो ये इनकी बात नहीं, ये हंसाएंगी मुझे कभी। अरे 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 ये हंसाएंगी, मेरी बगल में बैठी मुझे हरीश भाई आप इधर आई मुझे उधर। ये तो बदले को उतारू है। भगवान, सीमा जी हमें जानना है क्या बदला लेना चाहती हैं आप रघुवीर जी से? मुझे बदनाम कर रहे हैं आप, अच्छी तरह से जानते हैं, इतने सालों से मुझे देख रहे हैं, मेरे जैसी कोई शरीफ औरत होगी नहीं। ये मुझे खामा का परेशान कर रहे हैं और हंस माइक में रहे हैं जिससे उनकी हंसी सुनाई दे। पहले आप शरीफ का अर्थ बता दीजिए मुझे। नहीं, वो मेरी ऑडियंस जानती है मुझे अच्छी तरह से, मैंने आज तक कभी कुछ ऐसा किया ही नहीं जिसपे मेरी ऑडियंस नाराज हुई है मुझसे। आप खामा का इल्जाम मुझ पर नहीं लगा सकते, वोटिंग ज्यादा मिल जाएगी मुझे। ओहो, हमें दिखाई दे रहा है, आई थिंक यू नो इसका शॉट लेकर के मूवी में कहीं बीच में फिट कर देना चाहिए, बिकॉज वी कैन सी दैट केमिस्ट्री हैपनिंग राइट हियर, द वर्क हस्बैंड एंड द वर्क वाइफ वैसे बन जाते हैं ना। रघु जी मुझसे बहुत सीनियर हैं और बहुत ही कमाल एक्टर हैं और मैं बहुत बड़ी फैन हूँ, और हम जब शूटिंग के दौरान हमारी जब बातचीत हुई कि कौन किस वजह से इस फिल्म को करने के लिए ज्यादा उत्साहित था, तो मैंने सबके सामने ये बहुत जोर से कहा था कि बहुत बड़ा रीजन है इस फिल्म को करने का कि रघु जी के साथ मैं काम करना चाहती थी और वो तमन्ना मेरी पूरी हो गई। क्या बात है, ये तमन्ना मेरी भी थी सर कि मैं एक दिन ऐसा शो होस्ट करूं जब आप साथ में हो, और आज मेरी भी तमन्ना पूरी हो गई। अच्छा जेमी, आपसे हम जानना चाहते हैं, यू नो जैसा कि सब लोग जानते हैं एंड आई एम श्योर यू आर ऑल्सो अवेयर ऑफ इट, द मोमेंट वी इमेजिन यू वी थिंक ऑफ यू वी थिंक कॉमेडी, बिकॉज इट जस्ट कम्स नेचुरली टू अस एंड ऑल्सो ऑल दोस एक्सप्रेशंस दैट वी कैन मेक नो नोबडी एल्स कैन, बट यू आर नॉट प्लेइंग अ कॉमिक कैरेक्टर इन द फिल्म, राइट? हाउ डिफिकल्ट वाज दैट? आई एम नॉट एक्चुअली, ये दैट वाज द बिगेस्ट चैलेंज फॉर मी टू नॉट डू व्हाट कम्स नेचुरली टू, दैट्स राइट, ठीक है। एंड इसमें सर ने मुझे मेरे लिए सोचा, ये कैरेक्टर वाज लाइक अ शॉकर फॉर मी, एंड ही वॉज वेरी कन्विंस्ड कि जेमी कर पाएगी। तो जब उन्होंने मुझे नरेट किया था, ही सर मुझे पता है जेमी के, बिकॉज जो लोग कॉमेडी कर सकते हैं वो इमोशंस को अच्छी तरह से समझते हैं एंड वो लोग सीरियस मतलब पोर्ट्रे कर सकेंगे, सो ही वॉज वेरी कन्विंस्ड। तो आई वॉज कन्विंस्ड लुकिंग एट हिज कन्विक्शन बिहाइंड दिस कैरेक्टर फॉर मी, सो आई एम थैंकफुल सर कि आपने मेरे लिए सोचा, एंड people will see me in a different light, so I feel very very happy. Firstly, this is a big moment for me. मैंने कभी अपने आप को poster पर नहीं देखा, बहुत ज़्यादा खुशी हुई। But you know, there's one more question that I want to ask you, और थोड़ा सा ये edgy है। आपको मुझे बताना है कि you know I see so many influencers now turning actors, and we have a line of them. You know, अभी पूरी list बन गई है, अब भी current movies में जो हम देख रहे हैं content creators and influencers को actors बनते हुए, is that the end game for every influencer now कि ये करके हमें Bollywood में जाना है और acting करनी है? Is that no? Actually, surprisingly, मैं बहुत सारे influencers से मिली हूँ जो they are very happy with what they do. And they are very happy and they are getting a lot of success, they are getting a lot of fame and a lot of money also. And wo bahut zyada khush hain in the job that they are doing, and I really respect them and appreciate, because wo jo karte hain wo bahut zyada hard work hai. I don't think actors kar sakenge, because consistently content create karna, usko you know produce karte jana with that kind of energy is really commendable, so respect to all influencers. But jo log acting mein convert kar rahe hain apne aap ko, they are becoming actors, it's nice to see them on the big screen, because yeah. wo deserve bhi karte hain, yeah, you know, good. I think it's a great platform now jispe hame naye actors talash kar pane ki, you know, ek mauka mil raha hai, so that's what it is. Thank you so much. Anurag, main aapse puchna chahti hu, ye cricket aur ye acting ye kaise ho gaya, matlab acting mein chhakke chauke chhoda rahe hain ya cricket mein acting kar rahe hain ki aap bahut acha khel rahe hain, ki kaise mix ho rahi hai dono cheeze? मैं ट्राई कर रहा हूँ, यहाँ पे भी छक्के चौके छुड़ा रहा हूँ। हाँ, लग रहा है। फर्स्ट टाइम। हाँ, ये बता रहे हैं, हरीश जी बता रहे हैं। वो सर ही बता सकते हैं ऑडियंस। But tell me a little about this being your debut project. So how does it feel? I mean, मैं थिएटर कर रहा था 2.5 साल से दिल्ली में, फिर यहाँ आया, I did a television show. But creative satisfaction नहीं मिल रही थी, and I really wanted कि like
बहुत सारी चीजें आ रही थी, एक्शन फिल्म्स आ रही थी, बहुत चीजें आ रही थी, बट आई रियली वांटेड टू डू समथिंग वेयर एग्जैक्टली आई कैन सिट विद माय नानी, माय ग्रैंड, माय मदर, मेरी दादी के साथ बैठ के मैं मूवी देख सकूं. राइट. तो ये जब स्क्रिप्ट सर के पास आई, कपूर जी के पास आई, तो आई वाज लाइक के चाहे छोटा सा भी रोल हो मुझे करना है. राइट. दिस इज व्हाट एग्जैक्टली एंड लाइक आई रियली वांट मासेस टू सी मी, चाहे थोड़ा बहुत भी देखें, ज्यादा भी देखें, एंड होपफुली दे लव मी. That's amazing, you know, ये जो आपने कहा, जो कुकू जी ने पहले भी कहा था कि हम अपने परिवार वालों के साथ में बैठ करके कुछ देख तो पाए. वी ऑल अग्री दैट एंटरटेनमेंट हैज नाउ रीच्ड आवर मोबाइल फोन्स, बट दैट डजंट मीन कि हम सभी लोगों को इंडिविजुअली देखना अपने मोबाइल फोन में ही जरूरी है. वी हैव लॉस्ट द एंटायर फन ऑफ शाम को 8 बजे बैठ करके सब मिल करके टीवी पे कुछ देख रहे हैं या फिर वीकेंड पे मिल करके किसी फिल्म के लिए जा रहे हैं. सो आई थिंक दैट इज व्हाट दिस फिल्म इज ब्रिंगिंग बैक. वेरी राइटली सेड. ऑल द बेस्ट फॉर द प्रोजेक्ट. तो आई होप कि इसके आगे और भी बहुत अभी लंबी लिस्ट बनना बाकी है. होपफुली इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स यू गोना सी समथिंग. ओह, समथिंग इज इन द पाइपलाइन ऑलरेडी. यस इट इज. दैट्स लवली. ऑल द बेस्ट फॉर दैट. चाहत, वी हैव सीन यू डूइंग सम बिग रोल्स ऑन टेलीविजन एंड वी हैव आल्सो सीन यू क्रैकिंग सम ग्रेट रोल्स इन मूवीज. So what made you choose Yatris? Like, hi, thank you so much for everybody for coming here, firstly. And exactly what Anurag said, that, you know, I wanted to do something which I can watch it with my daughters. Yeah. I have daughters. And my family. And there's so much of drama, so much of content happening here where you see so much of crime, you know, erotic, whatnot. But then, is that a feel-good factor when you leave the theater? Does that give you a feel-good feeling? For me, no. I like to watch this kind of genre. This is like my genre. And when I got an offer of something which I like to watch, I was like, I want to grab it. Why not? So even if I had a small character, I was like, it's okay. This is where I see myself. So there is no way I would have given a second thought. Kya baat hai. So basically we have to thank Kukuji and Harish for bringing this beautiful film to all of us, which looks like it's a wholesome family entertainer. And with this, I open the floor for questions. Any questions that the media has? Shari, can we pass some mics, please? Shari. I'm from Indian Express. Aur aapse janna chahenge ki Yatris ki yatra aap logon ke liye kaisi thi? मजेदार थी. आप सबसे जानना चाहेंगे. देखिए, किसी भी फिल्म को बनाने में एक अलग एक यात्रा होती है और हम एक्टर्स तो शायद मुझे लगता है जिंदगी का हमारा हिस्सा बन चुका है कि हर फिल्म की यात्रा को हम एंजॉय करते हैं. और इसका तो नाम ही यात्री था, तो इसमें तो ऑब्वियस से यात्रा कर रहे थे हम लोग. और जैसा कि आपने देखा ही है कि ये जो एक सब्जेक्ट ही ऐसा है कि बनारस टू बैंकॉक, तो वो भी एक बहुत अच्छी जर्नी रही हमारी और बहुत डिफरेंट एक्सपीरियंस रहा. और हम फैमिली हो जाते हैं तो ऐसा लगता है कि एक फैमिली ट्रिप में गए हुए हैं और फिर बाद में कुछ दिनों तक हम मिस करते हैं, उसके बाद हम फोन भी नहीं करते एक दूसरे को. नहीं, बहुत बहुत ज्यादा मजा आया एक्चुअली. जैसे आपने ट्रेलर में देखा, हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं, टूरिस्ट एक्टिविटीज कर रहे हैं और यहाँ वहाँ शॉपिंग कर रहे हैं. बिल्कुल शूटिंग के बाद हम वही कर रहे थे. मैं और मैम बस निकल पड़ते थे, शॉपिंग करते थे, बार्गेन ढेर सारा हमने किया, बहुत बार्गेन किया, बहुत शॉपिंग की. और सर की भी हमने काफी शॉपिंग कराई साथ में. और सर के साथ बहुत ब्यूटीफुल और स्वीट मेमोरीज थे. सर के हाथ में कुछ भी आ जाता था तो उसका बाजा वो बना देते थे. जैसे स्ट्रॉ आ गया या कुछ भी आ गया तो उसकी बांसुरी बन जाएगी. तो इस तरह की मतलब छोटी छोटी चीजें थी एंड इट वॉज रियली फन टाइम टुगेदर. जैसे मेरा मानना है कि हम कभी भी किसी यात्रा जर्नी पे निकलते हैं, वो हमें कुछ सिखा के जाती है किसी ना किसी रूप में. तो मेरी यात्रा में मैंने बहुत कुछ सीखा, क्योंकि सिखाने वाले बहुत दिग्गज लोग थे और अगर आप सीखने के लिए रेडी हैं तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है. तो सीमा जी, रघु सर, इन सबसे बहुत कुछ सीखने को मिला. मतलब बिना बताए मैंने चुपचाप इनसे कुछ ना कुछ सीखा है और मेरे लिए सबसे बड़ा अनुभव ये रहा. और बहुत मजा आया सबके साथ काम करके. सभी ने कुछ ना कुछ सीखा, अनुराग ने, चाहत ने, जैमी ने, हमने बहुत एंजॉय भी किया. जैसे मैम ने कहा कि हम एक फैमिली की तरह बन जाते हैं और वो फैमिली रह जाती है, तो बहुत मजा आया सीरियसली. ऐसे ही मुझे भी बहुत मजा आया. जैसे बनारस में तो हम इतना इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हमारी बहुत लड़ाई झगड़े हो रहे थे. जब हमारा सेकेंड फेज आया बैंकॉक का, तो सबसे अच्छा था. शॉर्ट के बीच में मैं और रघु सर मसाज करा रहे हैं
रात को पार्टी कर रहे थे ऐसा सीन था मसाज का, ऐसा नहीं मसाज करा रहे थे। अच्छा तो उस दिन शूटिंग पे इसलिए लेट आए थे आप लोग मसाज कर रहे थे? नहीं, I'm talking about foot massage. और वैसे भी वो एक सीन था मसाज का। हाँ हाँ, तो काफी अच्छा लगा और सीमा मैम से भी मुझे सीखने में बहुत अच्छा लगा। सीमा मैम एक तरीका है मैम का कि डांट के बहुत प्यार से बेस्ट निकलवा देती है। जैसे कि आपने ट्रेलर में देखा कि जो मेरा पहला शॉट था कि है नहीं था, तो मैं बड़ा आराम से बोल रहा था, तो मैम ने एक देखा, दूसरा शॉट देखा, कहती नहीं ऐसे नहीं, थोड़ा हाई पिच करके बोलो। तो छोटी छोटी चीजें मैम ने बड़े प्यार से मुझे सिखाई और मेरी आगे की फिल्मों में मुझे बहुत काम आएगी। विद जेमी एज वेल कॉमिक टाइमिंग तो थी, बट जेमी के साथ बिना कॉमिक टाइमिंग वाली चीजें भी मुझे सीखने को मिली। रघु सर ज्यादा बताते नहीं है, बट आंखों आंखों में कहते हैं ठीक है, हो गया। पहले वाला सीन पढ़ा था मैंने, कहा जी इसके बाद वाला, मैंने कहा जी बस क्या दिक्कत है। इट वॉज गुड। चाहत और मेरे इंटरेक्शन 3-4 दिन का बहुत अच्छा था। हमें बोर्ड पे छोड़ दिया था और पीछे शॉर्ट चल रहा, करो। मैंने कहा सर क्या करें, आई मीन इट्स अ लव सॉन्ग, आई मीन यू डू समथिंग। मैंने कहा सर बोर्ड में क्या करें। इट वॉज गुड, हम दोनों ने एक दूसरे को सपोर्ट करके एक दूसरे से बहुत कुछ सीखा। और हरीश सर के साथ मेरी दूसरी मूवी है जो रिलीज होगी सेकेंड। हरीश सर मेरी टाइमिंग, मतलब सर के साथ काम करके इतना अच्छा लगता है, सर को मेरी वो नर्व्स पकड़ में आ गई है, तो सर प्यार से पता भी नहीं चलता कि आपने कब अच्छा शॉट दे दिया, कब खराब दे दिया, वो बता देते हैं और शूट पूरा हो जाता है। आप लोगों से ये भी जानना चाहेंगे कि इंडिया में इनफैक्ट बनारस में मैंने बहुत ज़्यादा जंक फूड खाया जो किसी को नहीं पता है। आई थिंक मैं अकेले निकल गई थी अपनी टीम के साथ। एंड बैंकॉक में हमने बहुत मस्ती की, जस्ट लाइक आई सेड कि हम रात में अक्सर बैठ जाते थे, मंडली जमाते थे अपनी और गाने गाते थे। सो दैट वॉज ग्रेट फन। इट वॉज ओवरऑल वेरी गुड एक्सपीरियंस, लर्निंग एक्सपीरियंस रहा है मेरा। बहुत अच्छा सीखा है मैंने, बीइंग इम्प्रोवाइजिंग एक्टर सीखा है मैंने यात्री से। सो दैट्स व्हाट आई एम टेकिंग बैक होम। इंडिया में यात्रा करने का अलग ही मजा रहता है, तो आप लोगों की मेमोरेबल जर्नी है कुछ इंडिया में ट्रेन से ट्रैवल करने की या कहीं पर? पर्सनल लाइफ में हम सब मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, ट्रेन तो हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा रही है, फ्लाइट तो हमारी जिंदगी में बहुत बाद में आई है। हम पहले वही लोग थे जो ट्रेन में बिना टिकट के भी हमारी फैमिली जाया करती थी, और जहाँ भी जगह मिले थोड़ा सा बिस्तर बिछा लिया और बच्चों को सुला दिया, और ट्रेन से उतर के सुराही भरना और घर से बनी हुई पूरियाँ और अचार खाना, वो हमारी ज़िंदगी रही है। तो हम देखते देखते यहाँ तक पहुँचे कि आज हम फ्लाइट की बात करते हैं और हम दूसरी दुनिया की बातें करते हैं, पर हमारे रूट्स तो वही हैं और सबने, मुझे लगता है सभी ने वो चीज़ें एक्सपीरियंस लिए हैं, और शायद इसी वजह से ऐसी फिल्में आज भी बन पा रही हैं। बट मैम एक्चुअली मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा अलग है। मैंने कहीं हॉलीडे में कभी कर नहीं पाई हूँ विद माई फैमिली, बिकॉज मैं जब छोटी थी तब डैड बहुत ज़्यादा बिजी होते थे, तो हमने कभी इंडिया में तो हार्डली कुछ ट्रैवल किया होगा। शायद डैडी अगर शूट पे जा रहे हैं तो उनके साथ हम कहीं गए होंगे, लेकिन मैं कभी छुट्टियों पे नहीं गई इस तरह से। तो इस फिल्म के जरिए मैंने ये एंजॉय किया, यू नो, प्रॉपर हॉलीडे विद माय फैमिली। और ये ट्रूली मेरी मम्मी थी, ये मेरे डैड थे, और मैंने, मुझे वो एक्सपीरियंस मिला। सो थैंक यू सर। वो लगता था देख के एकदम फैमिली। बट आई विल से वन थिंग हियर, मैंने बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस किए हैं फैमिली के साथ, ट्रेन में जाने के लिए, गाड़ी में यात्रा करने के लिए, क्योंकि जैसे सीमा जी ने कहा, पूरी अचार सब्जी सब बांध के हम लोग लेके जाते थे और पूरी फैमिली हम लोग ट्रेन के जाते, वो हम आज तक हम मिस करते हैं, क्योंकि वो जो यात्रा होती है ना, वो हरदम सबको एक बहुत क्लोजनेस, बहुत नज़दीक ले आती है फैमिली को, और वो आज बहुत मिसिंग है, क्योंकि किसी के पास टाइम नहीं है, सब फ्लाइट्स पर जाने मांगते हैं, यू नो। सो आई थिंक दिस मूवी विल डेफिनेटली ब्रिंग बैक अ लॉट ऑफ क्लोजनेस, फैमिली क्लोजनेस एंड लॉट ऑफ वैल्यूज बैक, यू नो, होपफुली। सीमा जी ने खाने की बात की, मुझे याद आ गई चीज, खाना अचार रोटी। पहले लोग थिएटर में भी रोटी लग सब्जी लेके जाते थे अगर आप याद हो, क्योंकि वो खाना इतना होता नहीं था थिएटर में। मुझे याद है कि मम्मी हम सब जाते तो जैसे किसी को खुलता था इंटरवल में, तो पूरे थिएटर में उसकी अचार की खुशबू आ जाती थी।
पर काफी सारी फ्लाइट ऐसे जो अहमदाबाद टू बॉम्बे आती है वो काफी ट्रेन का एक्सपीरियंस दे देती है क्योंकि काफी मैंने देखा है आसपास से फावड़ा नमकीन जाते हुए, तो बड़ा अच्छा लगता है कि ये लोग, ये भी ट्रेन की एक फीलिंग यहाँ पर भी आ जाती है। लेकिन आजकल की ट्रेन का जो सफर है तो वो मजा बिल्कुल नहीं दे पाता। उसकी वजह ये है कि मैंने तो बिल्कुल एक्चुअली इन ट्रेनों में वो कोयला मिस करता हूँ, जो आँख में जाता, जो हाँ जो विंडो खुले होते थे कोयला जाता, जब घर पहुँचते बिल्कुल कोयले के रेशे जो दिमाग में घुसे होते थे उनको छुड़ाने में बड़ा मजा आता था। मतलब उसके बाद 3-4 दिन तक नहाते रहेंगे लेकिन वो ट्रेन नहीं जाती थी दिमाग से, वो मजा अभी मिस करते हैं हम जब ट्रेन में कभी जाना पड़ता है। क्यों उन दिनों एसी तो हुआ नहीं करता था, हम वैसे ही गुजर जाते थे। और यकीन मानिए जब मैंने ब्रेकफास्ट कभी नहीं किया था अपनी लाइफ में, हम तो कलेवा करते थे, पहली बार ब्रेकफास्ट नाम मैंने ट्रेन में ही सुना था। तो ये वो सब है ट्रेन की यादें, जो जर्नी जो हुआ करती थी, और बहुत बहुत की है मैंने तो, मैं बिल्कुल बताया मैंने खाना बदोशे वाली जिंदगी जी है। तो ट्रेन तो अक्सर आए दिन रहती थी, ट्रेन या बस या जो भी है, कोई किसी से कम नहीं था, ना ट्रेन कम थी ना बस कम थी, सब में। मैंने तो बिहार में भी खूब सफर किया है जो छत पे चढ़ के, और ट्रेन में अंदर जगह होती थी लेकिन गर्मियों के दिनों में छत पे चढ़ जाते थे। और वहां की इतने किस्से हैं, एक आध किस्सा हो तो बताऊं, इतने हैं कि पूरी एक एक किस्से में फिल्म बन जाएगी। तो बस इतने यही तक काफी है कि मैं आजकल कोयला बड़ा मिस करता हूँ, मैं कभी ट्रेन में जाता हूँ। मैं हरीश मेहता हूँ, बॉलीवुड न्यूज स्टेशन से। मेरा सवाल हरीश जी को है। हरीश जी, बैंकॉक में आपकी आधी शूटिंग आपकी बैंकॉक थाईलैंड में हुई, और एक प्रोड्यूसर डायरेक्टर के लिए टाइम फ्रेम में शूटिंग कंप्लीट होना बहुत बड़ी बात होती है, अच्छी बात होती है। तो क्या ये आपकी फिल्म टाइम फ्रेम में कंप्लीट हो गई? जी बिल्कुल, जो तय किया था उसी टाइम फ्रेम में हुई। हमें पहले शुरू से ही पहले एक टाइम निर्धारित करके गए थे, इसलिए टाइम है। अब यकीन माना हमारी रिटर्न टिकट भी सबकी बुक थी, अगर एक दिन फुल होता तो सबकी टिकट कैंसिल होती। बट समहाउ जब आप जाते हैं तो अलग जगह जाते हैं, वहाँ अलग परिस्थितियाँ होती हैं, अलग चीज़ें होती हैं, और कुछ चीज़ों पर आप औरों पर भी डिपेंडेंट होते हैं बहुत ज़्यादा, तो वो सब होता है, उसका पार्ट है। और मुझे लगता है ये फिल्म का हिस्सा ही होता है, हर फिल्म में सब तरह की दिक्कतें भी आती हैं, उससे निकल के जाना ही फिल्म मेकिंग है, तो वो हम सब गुजरते हैं। और लेकिन बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, और हमने एकदम टाइम से ख़त्म किया, कोई ओवरशिफ्ट नहीं गए हम बहुत ज़्यादा, कहीं ऐसा नहीं हुआ, बहुत अच्छे से हमने शूट किया क्योंकि हम मज़े कर रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। और जब आपको एक बार काम में मज़ा आने लग जाए तो फिर आप सब निकल जाता है। बिल्कुल टाइम फ्रेम में करना बहुत ही, सर ने बहुत अच्छे से बताया कि बिल्कुल फास्ट सब कुछ करना था, और सर कर भी कर रहे थे, बहुत तेज़ी से काम हो रहा था, इतनी तेज़ी से हो रहा था कि एक बार हम शूट कर रहे थे और सर भूल गए कि हम बोट पे रह गए, और सर लोकेशन दूसरे लोकेशन पर पहुंच गए शूट करने के लिए, और मैं तीनों हम बोट में फंसे रहे फ्लोटिंग मार्केट के अंदर कुछ देर तक। सर ने कहा अरे उस पिक्चर में मैंने चप्पू चलाया था, मैं चप्पू चलाऊंगा, सर कोशिश कर रहे हैं चप्पू चला रहे, बोट हमारी आगे नहीं जा रही थी, और फिर हम अटके रहे बोट के अंदर काफी देर तक, और पूरी टीम दूसरे लोकेशन पर पहुंच गई सेटअप करने लगी, और फिर मैम ने चिल्लाना शुरू किया हेल्प कोई है, अचानक से दूसरी बोट पे कुछ वहां के लोकल्स आए, खाना भांग भांग भाड़िया भांग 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 खापुंग खा, मैंने बोले ए खापुंग खाप छोड़ अंदर से सापुन साप निकलेगा उतर हमको, फिर उन्होंने बोट हमें शिफ्ट किया दूसरे बोट पर, फिर हम पहुंचे, इसलिए इतनी तेजी से काम चला। अब इतना जैमी ने इतना अच्छा एक्सप्लेन किया, देखिए आप, और ये एक्चुअल जैमी का जो करेक्टर है वो ये निकल गया एकदम से बढ़िया, और ये एक्चुअल में हुआ था क्योंकि हमें इतना टाइम था, लाइट जा रही है शाम को, वो लोकेशन दोबारा नहीं है, और शूट हुआ तो मुझे लगा चलो बाकी जो ईपी वीपी हैं उस मैम को सबको ले, हम भागे उधर कैमरा सेटअप करने, और वहाँ भागे तो मैं तो उनका भी आ रही हूँ, हम देख रहे हैं तो मैम वहाँ पर अकेले एकदम से, और एक्चुअली में वो बहुत डेंजरस ही था, बट दीज आर फन मोमेंट्स, हाँ बाकी लाइट जा रही है हमारी जान जा रही है, द लाइट इज जान, बट बारिश बट बारिश तो मजेदार थी, बट मजेदार, थैंक यू।